आज की वीडियो में सुनिए भगवान गणेश की संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा, जो आपके घर में खुशियां और सुख शांति लेकर आती है। चलिए शुरू करते हैं। बहुत पुराने समय की बात है। एक राज्य में धर्मकेतु नाम के एक ब्राह्मण रहते थे। उनकी दो पत्नियां थी। एक थी सुशीला, सरल, शांत और ईश्वर में पूर्ण विश्वास रखने वाली, और दूसरी थी चंचला। सुंदर तो थी, पर अधीर और कर्म से दूर। सुशीला हर व्रत, हर पूजा पूरे नियम से करती थी। दिन दिन उसका शरीर दुर्बल होता गया, लेकिन उसकी आस्था कभी नहीं डगमगाई। वह कहती थी, यदि प्रभु चाहेंगे तो मेरी तपस्या व्यर्थ नहीं जाएगी। उधर चंचला स्वस्थ थी, सुखी थी, लेकिन उसने कभी व्रत या भक्ति को महत्व नहीं दिया। समय बीता और ईश्वर ने दोनों को पुत्र का वरदान दिया। एक दिन सुशीला ने नम आंखों से चंचला से कहा, मैंने जीवन भर व्रत किए, तब जाकर प्रभु ने मुझे यह सुख दिया। तुमने बिना कुछ किए यह सौभाग्य कैसे पाया? चंचला ने हंसकर उत्तर दिया, यह सब भाग्य का खेल है, व्रत से कुछ नहीं होता। फिर आया विकट संकष्टी चतुर्थी का पावन दिन। सुशीला ने निर्जल व्रत रखा, रात भर भगवान गणेश का स्मरण किया। उसकी भक्ति से प्रसन्न होकर भगवान गणेश स्वयं प्रकट हुए और कहा, माँ, तुम्हारे पुत्र की मैं स्वयं रक्षा करूंगा। कुछ समय बाद धर्मकेतु की मृत्यु हो गई। सुशीला का संसार उजड़ गया। फिर भी उसने आंसू पोंछे और अपने पुत्र को संस्कारों से सींचा। वहीं चंचला का पुत्र अवज्ञाकारी और क्रोधी बन गया। यह देखकर चंचला के मन में ईर्ष्या ने घर कर लिया, और ईर्ष्या जब अंधी हो जाती है तो इंसान पाप कर बैठता है। एक दिन उसने सुशीला के मासूम पुत्र को कुएं में धक्का दे दिया। सुशीला ने जब यह सुना तो धरती पर बैठकर रो पड़ी, हे गन्नाथ, यदि मेरी भक्ति सच्ची है तो मेरे बच्चे की रक्षा कीजिए। और तभी चमत्कार हुआ। भगवान गणेश की कृपा से बालक सुरक्षित बाहर आ गया। यह दृश्य देखकर चंचला का हृदय कांप उठा। वह दौड़ती हुई सुशीला के चरणों में गिर पड़ी। मुझे क्षमा कर दो, मैंने भक्ति का अपमान किया। सुशीला ने उसे उठाकर कहा, व्रत केवल अपने लिए नहीं होते, ये पूरे परिवार की ढाल होते हैं। उस दिन के बाद चंचला ने भी विकट संकष्टी चतुर्थी का व्रत करना शुरू किया। धीरे धीरे उसकी जीवन के अंधकार छटने लगे। घर में फिर से शांति और सुख लौट आया। दोस्तों, कहा जाता है कि जो भगवान गणेश पर सच्चे मन से विश्वास करता है, वह कभी अकेला नहीं रहता। जय श्री गणेश।